नमस्कार दोस्तों, श्री किचन में आपका स्वागत है। और आज हम बना रहे हैं बुंदेलखंड का फेमस हरीरा। ये जचकी के टाइम में जचकी वाली लेडीज़ को ज़रूर दिया जाता है और ठंडियों में भी बनाकर हम इसको खा सकते हैं। कई लोग इसको गुड़ का सीरा बुलाते हैं। तो इसके लिए हमने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। जो आपको पसंद हो आप वो ड्राई फ्रूट ले सकती हैं। मखानों को काट लिया है और अब हम इन सबको तलेंगे। तो एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल दिया है मैंने। आप बहुत ज़्यादा घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो। तो हम इसमें हमारे ड्राई फ्रूट डाल देंगे और अच्छे से इनको हम तल लेंगे। मैं हूँ सपना गौर और श्री किचन में आपका स्वागत है। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तल लिए हमने, हमको निकाल लेंगे। इसको हम सर्दियों में बनाकर खा सकते हैं। जिसको सर्दी खांसी है तो बिल्कुल ज़रूर बनाएं, स्पेशली रात में खाएं। इसको खाने के बाद पानी ना पिएं और सो जाएं, तो आपकी सर्दी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अब इसी घी में हम डाल देंगे मखाना। मखानों को भी अच्छे से भून लेंगे। मखाने भी भून चुके हैं, इनको भी हम निकाल लेंगे। और अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी और डालेंगे। मैं थोड़े से कम घी में बना रही हूँ, आप ज़्यादा घी भी ले सकते हैं। आपको जैसा घी पसंद हो तो आप ज़्यादा घी डाल दें। और यहाँ पे मैं लौंग भी डालूँगी, तो लौंग को कूट लिया है मैंने। लौंग ज़रूर डालें आप हरीरा में। इसमें सारी गरम गरम चीज़ें ही डालते हैं। लौंग डाल दी है, हल्दी डाल देंगे, हल्का सा भून लेंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देना है या लो कर देना है, जिससे कि हल्दी जले नहीं। और साथ में डाल देंगे सौंठ पाउडर। सौंठ पाउडर को भी थोड़ा सा भून लेंगे। ये हरीरा बहुत गर्म होता है, गुड़ से बना होता है और सारी गर्म चीज़ें इसमें डली होती हैं। अब हम डाल देंगे इसमें पानी। अगर आप 1 कटोरी बना रहे हैं हरीरा तो आप इसमें 2 कटोरी पानी डालें। और साथ में ही डाल देंगे गुड़। गुड़ को भी अच्छे से हम पकने देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसको अच्छे से पकाएंगे, जब तक पानी आधा ना हो जाए और गुड़ अच्छे से ना मेल्ट हो जाए और पक जाए। सारे सामान, हल्दी और जो हमने लौंग डाली, सौंठ डाली, अच्छे से पक जाएगी। बहुत अच्छा फ्लेवर आने लगेगा। अभी तो बहुत टाइम है इसको पकने में, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम इसको पियेंगे तो एकदम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं पी सकते, बल्कि पीना गर्म ही है, बस इतना गर्म कि टंग ना जले। लगभग पक गया है, कटोरी में निकाल लिया है मैंने। थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दिए थे। बस हमको इतना थिक रखना है, क्योंकि हम जैसे ही ड्राई फ्रूट डालेंगे तो ड्राई फ्रूट्स इसका रस सूख लेते हैं, तो ये थोड़ा सा गाढ़ा और हो जाता है। और इसको हम हल्का सा गर्म ही पीते हैं या खाते हैं। तो हमारा हरीरा बन के तैयार हो गया है। आप जो ड्राई फ्रूट्स पसंद करें वो इसमें ऐड करें और गरम गरम इसको पिएं। बहुत टेस्टी लगता है, एक बार बनाकर ज़रूर देखें। इसको गुड़ का सीरा भी बुला सकते हैं और हरीरा भी बुला सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में।